तो फ्रेंड किसी भी होम थिएटर में नो बेस प्रॉब्लम बहुत कॉमन फॉल्ट है। जो आज हमारे पास पीसीबी रखा हुआ है इसमें भी वही फॉल्ट है कि इसका सेटेलाइट का स्पीकर दोनों चल रहा है लेकिन बेस का सब ऊपर नहीं चल पा रहा है। जैसे ही इसको ऑन कर ले हम तक ऐसे बोल रहा है खाली और कोई भी साउंड नहीं आ रहा है। तो अगर आपके साथ भी आपके होम थिएटर में ऐसा दिक्कत आता है तो आपको क्या चेक करना चाहिए, क्या चेंज करना चाहिए, आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड सबसे पहले आपको चेक करा के दिखाते हैं। तो चेक करने के लिए हमें एक 12012 का ट्रांसफार्मर या एसएमपीएस लगाना पड़ेगा। अगर आपको इसमें एसएमपीएस कैसे लगाया जाता है जानना है तो मैं उस पर वीडियो जल्दी बना दूंगा, आप बस एक कमेंट कर दीजिए। तो मैं इसका लाइन का कनेक्शन करके आपको दिखाता हूँ। तो फ्रेंड मैंने इसके वोल्टेज के कनेक्शन कंप्लीट कर दिए। तो सबसे पहले आपको वोल्ट चेक करते निगेटिव और पॉजिटिव। तो ग्राउंड पे रखते हैं, निगेटिव वोल्ट देखते हैं। तो 10 पॉइंट कुछ आ है, कोई दिक्कत नहीं है फ्रेंड, क्योंकि हम सिर्फ चेकिंग करें, अगर चेकिंग नहीं करते बजाते तो दिक्कत होता है। और यहाँ चेक करते हैं तो यहाँ देखिए 13.13 वोल्ट है, तो ठीक है वोल्ट आ रहा है। अब फ्रेंड हमें सभी आईसी की पिन पे वोल्ट चेक करना है। तो फ्रेंड अब हमें आईसी की पिन पे वोल्ट चेक करना है कि जो आईसी को चलाने की नेगेटिव और पॉजिटिव वोल्ट जाता है वो जा रहा है कि नहीं। अगर वो भी मिसिंग होगा तो आपका स्पीकर काम नहीं करेगा। तो चेक करने के लिए आपको एक ग्राउंड पे रखना है और इसकी चौथी और पांचवी नंबर पिन पे चेक करना है। जैसे मैं चेक करता हूँ तो देखिए मैं तीसरे नंबर पिन पे चेक करता हूँ तो निगेटिव के वोल्ट आ रहे हैं। अब पांचवें नंबर पिन पे चेक करते हैं तो पॉजिटिव के वोल्ट भी आ रहे हैं। अब ऐसे ही सब पे चेक करना है। जैसे मैं चेक करता हूँ तो देखिए निगेटिव का, पॉजिटिव का, इस पे भी चेक करते हैं पॉजिटिव के। तो फ्रेंड आपने देखा कि तीनों आईसी वोल्ट बिल्कुल परफेक्ट जा रहा है। इससे क्या मतलब होता है कि आपका स्पीकर काम करना चाहिए, आपका आईसी ठीक है। तो अब फ्रेंड सबसे पहले आपको पहचानना कौन सा है कि आपका बेस का आईसी कौन सा है। तो फ्रेंड बहुत आसान है। तो जैसे देखिए यहाँ इसका सब वूफर कनेक्शन होता है, तो यहाँ से ट्रैकिंग कीजिएगा तो यहाँ जाके यहाँ जंपर जाके आपकी आईसी की चौथी नंबर पिन पे जा रहा है। चौथी नंबर पिन आपकी आउटपुट होती है। तो बेस का जहाँ स्पीकर लगता है उससे आपको ट्रैकिंग करना है। जो भी आईसी की चौथी नंबर पिन पे जाएगा वही आपका बेस का आईसी होगा। अब हमें पता चल गया कि हमारा बेस का आईसी है। अब फ्रेंड मान लीजिए आपके पास कोई स्पीकर या सब वूफर नहीं है चेक करने के लिए, तो आप कैसे चेक कीजिएगा। तो मैं आपको एक छोटा सा ट्रिक बताता हूँ। आपको क्या करना है, मल्टीमीटर को डीसी वोल्ट पे लगाना है 20 वोल्ट या 200 वोल्ट पे, और आपको निगेटिव जो ग्राउंड है उस पे ला के इसका चौथा नंबर पिन या यहाँ चेक करना है। जैसे मैं चेक करूँ तो फ्रेंड देखिए यहाँ डीसी के 9 वोल्ट आ रहे हैं, जो बिल्कुल भी गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि फ्रेंड आपका एम्पलीफायर का आउटपुट में हमेशा एसी वोल्ट आता है। जैसे मैं आपको सही वोल्ट चेक करता हूँ, जैसे दो आईसी ठीक है, इसको मैं ग्राउंड से चेक करता हूँ चौथी नंबर पिन पे। तो देखिए यहाँ कुछ एसी के वोल्ट आ रहे हैं, इस पे मैं सिग्नल दूंगा देखिए हाथ से, तो 1 या 2 वोल्ट यहाँ एसी का आ रहा है। इसका मतलब ए आईसी ठीक है और ए बी आईसी ठीक है। मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए देखिए ये भी ठीक है, लेकिन इसका चौथा नंबर पिन पे डीसी वोल्ट आ रहा है। मैं ठीक से दिखाता हूँ, देखिए। तो फ्रेंड यहाँ एसी वोल्टेज नहीं दिखा था, तो मैं इसको डीसी पे करके आपको दिखाता हूँ। ये देखिए डीसी का फुल वोल्ट आ रहा है। तो फ्रेंड इससे आप पता कर सकते हैं कि आपका आईसी खराब है। तो आपका आईसी खराब है तो आपको डायरेक्ट आईसी को चेंज करना है। फ्रेंड बहुत तक कंडीशन में ऐसा भी होता है कि आपका आईसी शॉर्ट नहीं होता है। अगर आपका आईसी शॉर्ट होगा तो आपका आईसी बहुत ज़्यादा गर्म होगा, लेकिन ये आईसी बिल्कुल भी गर्म नहीं हो रहा है, एकदम नॉर्मल हल्का सा माइनर सा गर्म हो रहा है जो गर्म होता है। तो हमें क्या करना है कि इस आईसी को चेंज करना है। तो सबसे पहले मैं इसका कनेक्शन निकालता हूँ वोल्टेज का, फिर आईसी चेंज करके आपको दिखाते कि ये जो प्रॉब्लम है डीसी आने का ये सॉल्यूशन होता है या नहीं। अगर इसके बाद भी नहीं होता है, आपका स्पीकर ठीक से नहीं चलता है, तो आपको बताएगा कि आपको क्या ठीक करना है। तो फ्रेंड मैंने एक यहाँ 20-30 आईसी ले लिया नया, इसमें 20 सीट है। फ्रेंड कभी भी आप आईसी डालते हैं तो हमेशा ट्रायंगल का ओरिजिनल आईसी डालिए। इसमें किसी ने पहले भी आईसी चेंज कर रखा है और ये लोकल आईसी है, और ये पहले जो डाला था ये ट्रायंगल का ओरिजिनल आईसी था। और फ्रेंड आप देख सकते हैं आईसीएल का 1 भी हुआ है।
ये देखिए, यहाँ आईसी थोड़ा जला भी हुआ है, लेकिन अगर आपका नहीं जला हुआ तो मैंने आपको बता दिया कैसे चेक करना है बिना स्पीकर के। अब चलिए इस आईसी को चेंज करते हैं। चेंज करने के लिए सबसे पहले हमें हीट सिंक से निकाल लेना है इसको। चलिए बस ध्यान से देखिए फ्रेंड, क्योंकि बहुत से लोग आईसी चेंज करते टाइम एक गलती करते हैं जिसके वजह से उनका ट्रैक फट जाता है। तो मैं इस आईसी को निकाल दिया। अब इस आईसी को डिसोल्डिंग करना है। डिसोल्डिंग करने का मैं बहुत सा तरीका बता रखा है, तो आपका टाइम वेस्ट नहीं करूँगा। तो फ्रेंड देखिए, मैंने आईसी निकाल दिया। इसका कोई भी प्रिंट फटा नहीं है, आप देख सकते हैं। और एक ख़राब आईसी है, और मैंने यह क्या पुराना आईसी दिया, लेकिन ये बिल्कुल ठीक है, ओरिजिनल है। क्योंकि भाई नया अब इतना ओरिजिनल आईसी नहीं मिलता है। अब फ्रेंड इसको लगाते टाइम बहुत से लोग कुछ गलती करते हैं। सबसे पहले हीट सिंक कंपाउंड नहीं लगाते हैं, तो यहाँ पहले से लगाए तो कोई दिक्कत नहीं है। तो फ्रेंड अब दूसरा गलती क्या करते हैं कि पहले आईसी का सोल्डिंग करते हैं फिर कसते हैं, लेकिन एक गलत तरीका है। क्यों? क्योंकि फ्रेंड अगर आप इसको पहले सोल्डिंग करके फिर कसिएगा तो इसका होल ऊपर नीचे होगा, तो कसते टाइम आपका प्रिंट फट जाएगा। तो आपको सबसे पहले इसको कस देना है। तो मैं कस के आपको दिखाता हूँ। तो फिर मैंने यहाँ आईसी को लगा दिया। फ्रेंड मैं वीडियो को स्किप इसलिए करता हूँ क्योंकि लोग लंबा वीडियो देखना नहीं चाहता है, और ये सब करना तो आपको आता ही है। जो मेन है मैं आपको वो दिखाता हूँ। अब चलिए इसका सोल्डिंग कर देते हैं। सोल्डिंग आपको ध्यान से करना है। बहुत से लोग आपस में इसका पिन टच कर देते हैं, तो आपको इसका पिन आपस में टच नहीं करना है। अगर पिन आपस में टच कर दीजिएगा तो आपका आईसी तुरंत ब्लास्ट कर जाएगा। और सोल्डिंग करने के बाद भी आपको इसका साफ़ सफाई करना है। बहुत से लोग क्या करते हैं, बिना साफ़ सफाई किए इसको ऐसे ही पैक करते हैं, जिससे भी आपका आईसी ख़राब होने का चांस बनता है। तो चलिए मैं जल्दी सोल्डिंग करके इसका साफ़ सफाई कर देता हूँ। तो अपन मैं इसका सोल्डिंग कर दिया। अब जो आपको छोटे छोटे बॉल दिख रहे हैं इन सभी को क्लीन करना है। इन सभी को क्लीन नहीं कीजिएगा तो आपका आईसी तुरंत फट जाएगा। देखिए ये जितना भी गंदगी है सबको आपको साफ कर लेना है। तो मैं एक ब्रश की मदद से पूरा क्लीन करता हूँ। आप पीसीबी क्लीनर या पेट्रोल का भी मदद ले सकते हैं साफ़ करने के लिए। तो मैंने यहाँ पीसीबी क्लीनर लिया है, तो इसको जल्दी से साफ़ करते हैं। फिर आपको वोल्टेज चेक करके दिखाते हैं कि जो इसमें डीसी वोल्ट आने का समस्या था आउटपुट में, वो ठीक हुआ कि नहीं। अगर ठीक नहीं हुआ तो आगे बताइए आपको क्या करना है। तो फिर मैंने आईसी की सोल्डिंग पूरी तरह कंप्लीट कर दी। अब चलिए इसमें वोल्टेज दे के चेक करते कि अभी भी ये डीसी वोल्ट दे रहा है या नहीं। तो इसका ग्राउंड लगाते हैं और पॉजिटिव और निगेटिव लगाते हैं। अगर इसके बाद भी यहाँ डीसी वोल्ट आ रहा होगा तो उसको बताएगा कि आपको क्या करना है उसके आगे। तो सबसे पहले इसका कनेक्शन कर देते हैं। आपको पॉजिटिव निगेटिव देख के कनेक्शन करना है। उल्टा कनेक्शन कीजिएगा आपका आईसी ख़राब हो जाएगा और साथ में आपका सर्किट भी ख़राब हो जाएगा। तो मैंने इसका वोल्टेज दे दिया। अब चलिए इसको ऑन करते हैं। एक मिनट फ्रेंड्स। तो फ्रेंड मैंने वोल्टेज दे दिया और सबसे पहले वोल्टेज चेक करते हैं कि यहाँ वोल्टेज आया कि नहीं। पॉजिटिव के ठीक है, निगेटिव के देखें, निगेटिव के ठीक है। अब चलिए इस आईसी की चौथी नंबर पिन पे चेक करते हैं। तो फ्रेंड देखिए यहाँ कोई भी डीसी वोल्ट नहीं आ रहा है। अब एसी वोल्ट चेक करते हैं। अगर यहाँ एसी वोल्ट आ हो तो ये ठीक हो गया है इसका मतलब। तो देखिए फ्रेंड यहाँ एसी वोल्ट बिल्कुल ठीक आ रहा है। इसका मतलब जो हमारा बेस का सब ऊपर वाला स्पीकर है वो बजेगा, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो फ्रेंड ज़्यादातर आपका आईसी ही ख़राब होता है इस कंडीशन में। तो आप भी इस तरह से आईसी चेक करके चेंज करके रिपेयर कर सकते हैं। तो अगर आपको छोटी सी जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।